ये आज स्कॉडा फाबी हमारे पास आई है क्लच प्लेट के लिए। इसका गेयरबॉक्स उतारा है, इसका रिलीज बेयरिंग हम चेंज करेंगे, पूरा लुक का सेट डाल रहे हैं। क्लच प्लेट्स हम ऑलरेडी न्यू लगा चुके हैं। कुछ डेंटिंग का काम भी है। ट्रक से टकराई थी गाड़ी, आप देख सकते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़्यादा मेजर इम्पैक्ट नहीं था। ये कोर बेंड हो गई थी यहाँ तक, तो ये डेंट करके बाहर निकाल सकती है। ये इसके कांच वगैरह लगे पड़े हैं। और ये लुक का डब्बा